हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। तो आज हम लोग आए हैं यहाँ पर जहाँ प्लेन क्रैश हुआ था। ये आपका भरतपुर के साइड है। तो यहाँ पर आए हैं। यहाँ पर ये प्लेन जो क्रैश हुआ था, जहाँ क्रैश हुआ था ना, वहाँ पर आर्मी, जो नेपाल के आर्मी है ना, उन्होंने एक उनके याद में एक स्ट्रक्चर बनाया गया है। तो ये सारा देखो दृश्य बहुत ही भयानक वाला दृश्य था। अंदर से भी दिखाऊंगा आपको अभी। तो ये मैं बाहर ही से दिखा रहा हूँ आपको। बहुत अच्छा फील लग रहा है, अच्छा भी लग रहा है, मज़ा भी आ रहा है। तो अभी चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, हम लोग अब निकल रहे हैं यहाँ से टीम के साथ। ये मैं देखो, मेरी दाढ़ी वगैरह वगैरह देख लो, ये सारे मेरी टीम है। और गाड़ी के अंदर हैं हम लोग, जो सो जस्ट अब पहुंचने वाले हैं। ये रास्ता है, बहुत खतरनाक रास्ता है, ऑफ रोडिंग है, बहुत ही गंदा रास्ता है। जो कि हम अभी ये ध्यान है, हम अब निकल रहे हैं यहाँ से, गाड़ी के अंदर है हम लोग। बाहर का नज़ारा दिखाता हूँ आपको। ये देखो, जंगल ही जंगल है, ये पूरा जंगल है, बहुत ही भयानक जंगल है। यहाँ पर आप अकेले नहीं आ सकते हैं, लगभग 4-5 फ्रेंड्स लेके आ जाओ। ऑफ रोडिंग है, ऑफ रोडिंग। और आप बाइक भी लेके आ सकते हो, गाड़ी भी लेके आ सकते हो, अपनी पर्सनल गाड़ी लेके आ सकते हो। सो हम लोग अभी तो हम लोग बहुत सारे लोग आ रखे हैं। ये सारी चीज़ें देखो, जंगल ही जंगल भरा पड़ा हुआ है। यहाँ पर शेर वगैरह सब आते हैं, कहते लोग ऐसे हैं। देखो रास्ता, अभी जा रहे हैं हम, पहुँच रहे हैं, पहुँचने वाले ही हैं हम लोग। अब बस चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। गाड़ी के अंदर हैं हम लोग, अभी चले जा रहे हैं, बस थोड़ी देर में पहुंचने वाले हैं। रोड देखो क्या खतरनाक रोड है। यहाँ पर शेर वगैरह घूमते हैं, लेकिन अभी तो दिख ही नहीं रहे शेर। सो हम लोग अभी यहाँ गाड़ी के अंदर बैठ के जा रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा ही एक्साइटेड हूँ मैं वहाँ पहुँचने में। तो वहाँ पर कहते हैं कि प्लेन क्रैश हुआ था बहुत पहले। लोग कहते हैं कि यहाँ पे प्लेन क्रैश होने की वजह से लोग की बहुत लोगों की जान गई थी। बातचीत कर रहे इसी बारे में, क्या क्या करना है वहाँ जाके, क्या करना नहीं है। ये मेरा लुक बहुत गंदा है। सो हम लोग गाइस पहुँच चुके हैं, गाड़ी हमारी ये रही और हमारा टीम ये रहे, हमारे टीममेट। ये हमारे ड्राइवर साहब, गुरुजी बोलते हैं यहाँ पर, बहुत रिस्पेक्ट करते हैं ड्राइवर की, जो कि इंडिया में करते हैं नहीं। बहुत हेल्पफुल हैं यहाँ पर लोग। और ये देखो गाड़ी हमारा, देखो क्या स्वीट से इलेक्ट्रिक गाड़ी है ये, माई टेस्टिंग, बहुत बढ़िया गाड़ी है। पता भी नहीं चलता कैसे है। तो हम जा रहे हैं, ये हमारी बहना, ये छोटी सी हमारी बच्ची, मेरे भैया की बेटी, गाड़ी ऐसे चलते, हेलो करो हेलो करो बोल रही है। चलो हेलो हेलो। अब जा रहे हैं हम लोग दोनों। रुक जा बेटा, रुक जा, साथ में चलेंगे। नीचे जा रहे, सीधा नीचे ऐसे रास्ता है थोड़ी। हम कहाँ जाते छौ? ये मेरा हाथ पकड़ के जा रही है। रोड देखो कैसा है, खतरनाक रोड है, जंगल के अंदर से। ये देखो प्लेन क्रैश जहाँ हुआ था ना, वहाँ पर आए हम लोग। प्लेन दिख रहा होगा, ये दिख रहा है आप लोगों को। यहाँ से रास्ता देखो कैसा रास्ता है। अब यहाँ से उतर गए, जा रहे हैं यहाँ से। भाई खतरनाक रास्ता है। ये देखो, ये पहुंच गए जहाँ प्लेन क्रैश हुआ था। ये देखो स्ट्रक्चर बना रखा है नेपाल आर्मी लोगों ने। ये हमारी टीम पहले ही पहुंच चुकी है, हम बाद में आए हैं। ये देखो प्लेन क्रैश जहाँ हुआ था, उसका स्ट्रक्चर देखो, पूरा फुल ऐसे इस तरह से क्रैक्स हो रखा था। तो आर्मी लोगों ने कैसे बनाया, उनकी याद में, जो जो ये प्लेन क्रैश हुआ था ना, उनके याद में ये स्ट्रक्चर बना गया है। बहुत पहले की बात है, कम से कम
पहली बार को 25 साल पहले उससे भी ज़्यादा पुराना स्ट्रक्चर बनाया है ये, बहुत मजबूत बनाया है। अभी हम लोग ऊपर जाएंगे इसमें। कोई लियो बार को बंदों से पूछ रहा हूँ मैं क्या हुआ था, कैसे हुआ था। देखो कितना पुराना है, इतना मस्त बनाया है, नीचे से पूरा एकदम मजबूत तरीके से बनाया है। अब मैं जाऊँगा ऊपर, पूरा दिख लो, पूरा स्ट्रक्चर देख लो इधर। ये है आए, यहाँ देखो पूरा ऐसे बनाया गया है। मैं आया हूँ अंदर। अब यहाँ पर देखो फूल, पूरा प्लेन के अंदर जो फील होता है ना, वो फील आ रहा है बस। देखो अंदर से देखो, यहाँ से बाहर जाओ, बाहर का नज़ारा देखिए आप लोग। फोन ना कहीं पे नहीं बहुत बढ़िया स्ट्रक्चर है। पूरा फूल, बंदे यहाँ घूमने भी आते हैं, लोग कपल्स वगैरह भी बहुत घूमने आते हैं यहाँ। ये है खिड़की, खिड़की है, खिड़की नज़ारे ले लो। मैं तो फुल नज़ारे ले रहा हूँ। यहाँ पर वीडियो वगैरह भी शूट करते हैं बहुत लोग। वाईफाई चाहिए? ये जाएंगे, उधर जाएंगे आप, वाईफाई टाइटैनिक वाली फील करेंगे। जाऊँगा आप उधर, अजर अंदर से ऐसा है, पूरा खाली है। ये आवने पूरा खाली है यहाँ पर। चीसो छा माथि, बहुत मजबूत बना रखा है यार ये। माथि चीसो छ, अभी दिखाऊंगा आपको बाहर से चीसो छ कैसे के दिखता है। माथि। ये मेरी बच्ची हेलो छोली। हेलो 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 हेलो। ये हमारे कैमरामैन है। ये हेलो हेलो कर दो, हेलो कर, हेलो पहुंच गए। ये बाहर ऐसा है, ऐसा दिखता है। देखो मस्त लग रहा है दिखने में तो, बट जब उस टाइम जब ये हादसा हुआ था, पता नहीं क्या फील होगा, वो कितने लोग की डेथ हो रखी होगी पता नहीं। बट ये देखो मैंने पूरा स्ट्रक्चर लिया है। जाऊँगा मैं पीछे जाके देखूंगा कैसा लगता है। ये गया मैं पीछे, गया पीछे, गया पीछे, गया। ये देखो जो भागता हुआ आया मैं। ये ऐसा लग रहा है ना कि दूसरी दुनिया में आया हूँ मैं, ऐसा लग रहा है। देखो मस्त, ये देखो अब मैं यहाँ सब देखता हुआ, सबको हाय करता हुआ नज़र आ रहा हूँ। ये यो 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 यो। अब गया अंदर, अंदर भी गया, बाल सेट किया। भाई हमारे मॉडल है पीछे वाले, स्मार्ट है भाई। बहुत काला हो जाता हूँ यार मैं यहाँ नेपाल में आकर यार। मोटा तो हो गया बहुत, लेकिन अब काला ज़्यादा हो गया। कैमरा है ये ट्रॉली वोली लगा रहे भाई। बहुत अच्छा नज़ारा है। अभी देखो ये जहाज़ का पहला हिस्सा है। ऊपर देखो सब कुछ टूट रखा है। ये देखो नज़ारा सही है यार, मज़ा आता है। लाइट वाइट सेटिंग करेंगे या हमारे लिए सेट करेंगे। बाहर से भी देखो सिनेमैटिक। ये नानी, ये देखो बाहर का नज़ारा। एक बात बताऊं, जो नेपाल में जो नेचर है ना, आई फील यार बहुत मज़ा आता है। यहाँ का मौसम हो गया, खाना पीना हो गया, हवा हो गया, बहुत सही लगता है यार। ये हमारा इस पूरा सेट रेडी हो गया है पूरा। ये हमारे डायरेक्टर सृजन बवाल, नेपाल के टॉप डायरेक्टर हैं। ये हमारा मॉडल रेडी है टेक लेने के लिए, टेक लेने के लिए रेडी।
बाहर से भी देखो ऐसा नज़ारा आता है ना भाई, पूरा प्लेन से पड़ा हुआ है यार। लगभग यार 2-3 करोड़ खर्च करा गया है इस प्लेन को स्ट्रक्चर बनाने के लिए, तो इसकी यादों में बनाने के लिए। ऑयल तो सॉफ्ट सा दे रहे। सही है, बहुत बढ़िया। ये हमारा ट्रॉली रेडी है सेकंड टैग के लिए। अब यहाँ हमारे गाय भी घूमने आती हैं, खाने आती हैं, चराने आती हैं। तो भाई हमारे मॉडल बस अब शूटिंग दूसरे लोकेशन में आए हैं, लाइटिंग वगैरह सब लगा रखा है। देखो मैं यहाँ पर हूँ, शूटिंग सेट पे हूँ। ये देखो अभी भी गाना चलाने में लगा पड़ा हूँ मैं भी। अभी ये हम लोग अब टेक लेंगे हैं, अब जा रहे हैं फिर यहाँ से दूसरे लोकेशन शिफ्ट में। ये देखो डांस हो रहा है, फोटोग्राफी मैंने किया है, कैमरा देखो रोलिंग हो रहा है। देखो ये देखो ये मॉडल आया, डांस किया, भूल गए स्टेप्स लोग का, सॉरी। ये है हमारा सेट, मैं ये रहा नाच रहा हूँ इधर उधर से जाके। ये देखो ये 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 आ गए हीरो, टेक ले रहे हैं। अभी ये देखो टक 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 चल रहा है अभी। ये डांस हो रहा है। डांस कैसा लगा बता देना कमेंट में। डांस अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर, लाइक्स, कमेंट, रिक्वेस्ट करना पड़ता आप लोगों को यार, कर दिया करो यार प्लीज़, थोड़ा सपोर्ट करो यार। अभी डांस चल रहा है।
अभी देखो दाई मेरे, ये आया 1 2 3 4 ठक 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 1 2 3 4। ये शाहरुख खान, ये बीच में क्या आ गया भाई, ये आ गया, ये आ गया, ये 1 2 3 4। गाना रिलीज होते ही आपको मैं लिंक दे दूंगा, प्लीज सपोर्ट करना। अब यहाँ हम लोग यहाँ के बाद फिर ये टिप बरसा पानी वाला सीन करेंगे। ये मेरी भाभी है, ये मेरा मॉडल है, डांस करिए। ये टिक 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 डांस चल रहा है अभी फुल। पानी वाला फील, बारिश वाला फील करवा रहे हैं, शूट कर रहे हैं।